क्या आपने कभी काला चिकन हमस ट्राई किया है विद थेपला? काफ़ी इंटरेस्टिंग है ना। दिस प्लेस इन बानेर हैज़ कम अप विद अ न्यू फ्यूजन मेन्यू। यहाँ की वाइब तो मस्त है ही, बट खाना अलग ही लेवल है। वी ट्राइड द जुकीनी नोकी, जो कि बहुत टेस्टी था। द नेक्स्ट डिश वॉज ठेचा चिकन हारूमाकी। इमेजिन अ डिश from Maharashtra and Japan together. This was served with आम की चटनी. The Indian cuisine was delicious as well. But अभी ख़त्म नहीं हुआ. I tried the butter beer here और मज़ा ही आ गया. Location native.